बेटे मेरी चल की है, ये कोई ऐसा दी गल नहीं है। मैं रात वीडियो कॉल पे भी गल की थी ना, बिल्कुल मेरी सही, मैं स्क्रीनशॉट भी लिता हुआ है उस चीज का। पुलिस तो असं ये मांग करते जी साडा साथ देवे, साडे नाल गलत होया। वो तो हले भी एटीट्यूड दिखा रहे जी सानू, हले भी अखा दिखा रहे। साडा घर दा मैंबर गया, सानू पता जी 21 साल दी जवान भैन सी मेरी। दूसरा ऑपरेशन इन्होंने जिहड़ा कीता वो आप मानते पे भी साडे तो गलत होया। एवन पंजाबी निडर निरपक्ष नवी सोच, मैं थोड़ा दोस्त सोम सहोता तो लैके हाजिर हाँ। करंट इशू लिए चलते हैं लुधियाने। दोस्तों बड़ी दुख भरी खबर आ रही है कि आप हॉस्पिटलों के जाते हैं ता कि साडा जिहड़ा मरीज़ है उसकी जान बच जाए और जिस बीमारी दे नाल वो तड़फ रहा है उसनू राहत मिले। लेकिन जो हॉस्पिटलों के प्रबंध के उपर ही प्रश्न चिन्ह उठ जाण तो फिर बंदा आम जिहड़ा है वह कित्थे जाएगा। अजिही खबर आ रही है लुधियाने तो कि 22 साल की मुटियार लड़की ने दम तोड़ दिता है। परिवारक मैंबर ने इल्जाम लाए ने हॉस्पिटल के प्रबंधा के उपर की है पूरे इल्जाम और पूरी खबर की जानकारी देने वास्ते लुधियाने तो मेरे नाल दीपक पुरी जी जुड़ चुके हैं, उन्होंने तो अपडेट लेने। पुरी साहब की अपडेट है इस खबर को लैके? सर लुधियाना दे विच एक मॉडल टाउन च एक हॉस्पिटल है HMC जी, उत्थे एक 22 साल की लड़की दाखिल सीगी, ओहदा नाम दस्या जा रहा तानिया शर्मा जी। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਜਨ ਨੇ ਆਰੋਪ ਲਾਇਆ ਕਿ ਲੜਕੀ ਹਸਪੀਟਲ ਦੀ ਗਲਤੀ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਗਲਤੀ ਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਦਮ ਤੋੜਤਾ ਜੀ। 8 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਖਰਚ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਲਈ। ਉਹਦੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗਰਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੇ ਭਰਤੀ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦਾ ਕਿ ਨਾਮ HMC ਹਸਪਤਾਲ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਵਾਤੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਜੀ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਟੈਸਟ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਾਇਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਮਦਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਲੜਕੀ ਦੀ, ਉਹ ICU ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਠੀਕ ਠਾਕ ਛੱਡ ਕੇ ਗਈ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰੋਪ ਲਗਾਇਆ ਜੀ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋਈ, ਲੇਕਿਨ ਸਵੇਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕੋਰੋਨਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੀ ਲੜਕੀ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਉਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਆਰੋਪ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਕੋਰੋਨਾ ਹੋ ਕਿੱਥੋਂ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੀ ਲੜਕੀ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਪਰਿਜਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰੋਪ ਲਾਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਭਰਤੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਉਹਦੀ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੀ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 14 ਦਿਨ ਭਰਤੀ ਰਹੀ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੋਰੋਨਾ ਹੋ ਕਿੱਥੋਂ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਹਸਪਤਾਲ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਛੁਪਾਉਣ ਦੇ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਅਸਲ 'ਚ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆਵੇ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਉਹ ਜਾਂਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਅਸਲ ਖੁਲਾਸੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਪੁਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੂਸਰੇ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਕਿਸੇ ਓਨਰ ਦੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਕਿ ਇੰਨੇ ਗੰਭੀਰ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗੇ ਨੇ ਇਸ ਲੜਕੀ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਈ, ਪ੍ਰਿਜਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਪਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੜਕੀ ਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਇੱਕ ਜਾਂਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਪਾਈ ਹੈ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਪੁਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਔਰ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਨਾਲ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ। ਕੌਣ ਟੈਲੀਫੋਨ ਮਸੂਲ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹਸਪੀਟਲ 'ਚ ਹੰਗਾਮਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕੋਈ ਲੜਕੀ ਸੀ 1 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਦਾਖਲ ਸੀਗੀ ਕਿਸੇ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਵੇਰੇ ਅੱਜ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਵੀ ਠੀਕ ਸੀਗੀ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ, ਹੁਣ ਬਾਕੀ ਉਹਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਸੀਗਾ 1 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਸੀਗੀ, ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਕੁੜੀ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਉਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵਾ ਵੀ ਜੋ ਕੰਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਕਰਕੇ ਹੋਇਆ ਵਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕੁੜੀ ਦਾ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਕਰਾ ਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਬਣਦੀ ਕਾਰਵਾਈ, ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ ਬੇਚਿੰਤਾ। ਮੈਂ ਬ੍ਰਦਰ ਹਾਂ ਜੀ ਅਤੇ ਤਾਨਿਆ ਸ਼ਰਮਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 16 ਦਿਨ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਅੱਜ
करोना कढ़ के इन्होंने पूरी करती है जी। जदों असीं लैके आए तोड़ के लैके आए नैक का ऑपरेशन कराना सी जी, ठीक है। पहला ऑपरेशन इन्हों तो सही हो गया, ठीक है जी। दूसरा ऑपरेशन इन्होंने जिहड़ा किया वो आप मानते पे भी साढ़े तो गलत होया, ठीक है जी। तीसरा ऑपरेशन सानू कहिंदे सी असीं कर दिंदे आ, असीं कहा भी हले वो हालत च है नहीं, रुक जाओ। इन्हें कुछ इस तरह तरीके का हो गया भी ये बस तो बहर हो गया काम। असं इनू कहें रहे भी बाहरों डॉक्टर बुलाना, भी तू बाहरों बुला लै, पे की कोई चक्कर नहीं है। इन्हें 16 दिन 8 लाख रुपया बनाया असी पूरा दिता, असी लैस भी नहीं करवाया है। तो इन्हें 8 लाख इन्हें हड़प लिया जी, असी दिता है इन्हें 8 लाख कहा जी, असी पूरा दिता। असी एक बार भी नहीं कहा भी असी घटाना वधाना, इन्हें पैकेज बनाया असी कोई गल नहीं असी देता। वो तो बाद कल ये तो बस तो बहर हो गई गल बई हूँ, क्योंकि कल रात को 2 बजे वो ऑक्सीजन 25 रह गई सी, ठीक है जी। अंदर ही 25 ये रह गई सी ऑक्सीजन। वो तो बाद इनू ए हो गया जी, मैं ऑपरेशन किया जी, कल नू इनू कुछ हो गया गल मेरे ते आएगी। इन्हें उस दिन करोना टेस्ट करवा के, ठीक है जी, नाल दी नाल पॉजिटिव कराती, पहली नेगेटिव वाली है। मांगे सील करावांगे जी, इहदा कुछ हूँ ऐ तो है नहीं जी। असं साडा घर का बंदा गया जी, असी नहीं बुलाई जी, असी नहीं बुलाई, इन्हों ने बुलाई है। हाँ जी, पुलिस तो असं ये मंग करते जी साडा साथ देवे, साडे नाल गलत होया। वो तो हले भी एटीट्यूड दिखा रहे जी सानू, हले भी अखा दिखा रहे हैं। साडा घर का मैंबर गया, सानू पता जी 21 साल की जवान भैन सी मेरी। तान्या शर्मा मेरी बेटी का नाम है सर, लॉ कर रही थी, 4th ईयर की स्टूडेंट है। सर HMC हॉस्पिटल दे विच लग गया, कुड़ी मेरी चल के आई है। कुछ नहीं सी सर, उहदा ना थोड़ी जी प्रॉब्लम है इत्थे अर्चे, उहदे करके इहदे हथ वी लग रहा सी उहनूं, ते असीं इह इहनां नूं दिखाया है, कहिंदे कि ऑपरेशन इहदा करना पैणा है। बेटी मेरी चल के आई है, कोई इदां दी गल नहीं है। मैं रात वीडियो कॉल ते भी गल कीती इहनां नाल, बिल्कुल मेरी सही, मैं स्क्रीनशॉट भी लिता होया उस चीज़ का। सर मैं ICU ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਕੁੜੀ ਛੋੜ ਕੇ ਗਈ ਆ ਇੱਥੇ ਆਪਣੀ 11 11:30 ਇੱਥੋਂ ਗਈ ਆ, ਤੇ ਮੈਂ ਜਦ ਆਈ ਤੇ ਕਰੋਨਾ ਵਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਪਈ ਹੋਈ ਆ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੋਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰੋਨਾ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ 'ਚ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦ ਮੈਂ ਗਈ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ, 94 ਆਕਸੀਜਨ ਤੇ ਮੈਂ ਛੋੜ ਕੇ ਗਈ ਆ ਆਪਣੀ ਬੱਚੀ, ਤੇ ਇੱਕਦਮ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ ਇੱਕਦਮ ਐਦਾਂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। 22 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ ਸਰ, 1 ਜੂਨ ਨੂੰ ਕਰਾਈ ਸੀ ਸਰ। जब असी आए तो इन्होंने साडा करोना पॉजिटिव करोना रिपोर्ट सैंपल मेरा भी लिता, मेरी बेटी का भी लिता, साडा दोनों का नैगेटिव आया सी। सानू सर 10 तो 12 दिन हो, कल हो गए 14 दिन हो गए सानू, असी मंगलवार को आए थे, कल मंगलवार ही सीगा सर। ये कोई स्पाइन की प्रॉब्लम सी गर्दन के विच, उहदे करके इहदे हाथ ते पैर वीक हो रहा सीगा। ते जदों असीं इन्हां नूं दिखाया ते इन्हां ने तो कहा सी वी चलो कर ले ठीक है, चल के मेरी बेटी आई, कोई इदां दी गल ही नहीं सी सर। कोई जब तो कोई प्रॉब्लम होवे बच्चा या कुछ है, रोज़ असीं उहदे कोल ICU दे विच रहिंदे सी, सारा सारा दिन असीं उहदे नाल गल्लां करदे सी, कोई इदां दी प्रॉब्लम ही नहीं सी। नहीं सर कुछ भी नहीं लगा सीगा, वेंटीलेटर इन्हां ने कल ड्रम बिल्कुल है सर कल। फिर इन्होंने सानू थोड़े दिन पहले एक सिटी स्कैन कराई, इन्होंने कहा कि थोड़े आ जो ऑपरेशन तुम करवाना है वो बिल्कुल सही हो गए, एक ऑपरेशन होर करवाना पैना है। तो जो असी क्या चलो हूँ असी तकलीफ से तो बेटी हैगी, चल 2-4 दिन होर बाद बिल्कुल सही हो जाएगी ये, असी क्या चलो सर जिस तरह तुम्हें ठीक लगता तुम कर दो सर। जो इन्हें करता तो 2-3 दिन यदि बलगम नहीं रुकी, तो यह कह लगे कि तुम सिटी स्कैन कराओ तुम यदि। जब सर लैके आए तो शाम को कह रहे कि ये तो ना मेरे तो ना गलत ऑपरेशन हो गया, मैं आ वाली निशान लगाया सी बोन एस वाली का हो गया सर। डॉक्टर ब्योम ने बोलिया कि मेरे लिए ना मैं असी जब इन्हों रिपोर्ट दिखाई सिटी स्कैन की, तो असं इन्हों क्या हाँ जी दसो, कह रहे कि मेरे लिए एक सरप्राइज हो गया। मैं क्या हाँ जी दसो की सरप्राइज, सानू लगे बिल्कुल ठीक हो गई बच्ची, हूँ तो कोई इदा की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो वह कहें कि यह सरप्राइज हो गया कि जिहड़ी मैं बोन का ऑपरेशन करन चला सी वो नहीं होया, ये दूसरा हो गया बेटा। उम्र के हिसाब नाल थोड़ा जिहा बोलिया कि सर इस तरह किदा हो गया, तो कहिंदे भई हो गया तो हो गया, अब इसमें मैं क्या करूँ, मैं भगवान तो नहीं हूँ। तो इस तरह इन्हें साढ़े नाल मतलब किया, असल लेकिन साडा बच्चा इत्थे सी, असीं गलत इन्हां नूं कुछ नहीं बोल सकते सी। फिर भी असीं चलो क्या सर तुसीं कोशिश करो, हो सकदा भी ठीक हो जाए ये।
हाँ जी, तो फिर भी इन्होंने देखिए हफ्ता लगातार मतलब वो नहीं कल इन्होंने सर मेरे तो ही मतलब कहने लगे कि इतने असी कोई होल करांगे वो बलगम कड़न लई असी इन्हों 10 बार पूछा ये मेरे को 10 बारी आए भी सैन करो मैं मेरे हस्बैंड मेरे को नहीं है पेमेंट का इंतजाम कर गए जिवें ही आएंगे मैं सैन करा मैं इतना सैन नहीं करूँ सर इन्होंने मेरे तो दबाव बनाया उस चीज़ का असी बाहरों डॉक्टर बुलाया फिर वो चले जाएंगे इन्ना टाइम उन्होंने को नहीं है ये वो इन्होंने मैं इस तरह कर करके पूछ कर करके मतलब करता सर मैं अपने मेरे हस्बैंड इतने नहीं सी ता भी मैं साइन किए सर कुछ नहीं हो मैं रात 11 बजे गई हूँ इतों 11 बजे मैं सर इतों बिल्कुल सही अपनी कुड़ी को छोड़ के गई हूँ बिल्कुल ICU के मैं उन्होंने पूछा सारे बेटी मैं घर जावा कह रही हाँ मामा जाओ तुम आराम करो क्योंकि कल रात भी तुम इतने से नहीं सुते तो जाके असी सो गए चलो गए हैं फिर मैं वीडियो कॉल पर गल करवाई बेटे ने मेरे नाल मैं स्क्रीनशॉट उस चीज़ की लीती हुई है सर कंडीशन यह आई है कि मैं ICU के अपनी बच्ची छोड़ के गई हूँ तो कोरोना वार्ड के पई है तो जिमें मैं एंटर कर रही हूँ तो कह रहे जी एक्सपायर हो गया इस तरह किस तरह हो गया ये सी हुण तक की अपडेट नवी ताज़ा खबरों लिए जुड़े रहो एवन पंजाबी TV के नाल प्री लीफ आयुर्वैदिक ऑयल 125 बीमारियों का संपूर्ण इलाज जिमें गठिया सरवाइकल माइग्रेन और शरीर में किसी भी किस्म की दर्द क्यों ना होंगी हो इतों तक कि ब्लॉकेज के नाल बनिया कई बीमारियों का इको एक इलाज है फ्री रिलीफ आयुर्वैदिक ऑयल यानी कि 125 बीमारियों का संपूर्ण इलाज फ्री रिलीफ विजिलैक्स वेट लूज मोटापे तो परेशान होने की जरूरत नहीं वजन घटाओ तो खुश हो जाओ फ्री रिलीफ पावर मर्दाना कमजोरी नू खत्म करता है ते नरक भरी जिंदगी विच लियाउंदा है रौनक फ्री रिलीफ पावर कब्ज़ तो परेशान होने की हुण जरूरत नहीं है कब्ज़ तो छुटकारा पाउण लई आ गया कब्ज़ हर चूरन नू अपनाओ ते कब्ज़ तो छुटकारा पाओ हुण तक लखां मरीज लै चुके ने फायदा वधेरे जानकारी लई तुसी संपर्क कर सकते हो 9478484087 नंबर एक बार फिर तुसी नोट कर सकते हो 9478484087